बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है वकार अहमद और आप देख रहे हैं पाक बाइक रिपेयरिंग यूट्यूब चैनल। ये जो बाइक आप इस वक्त देख रहे हैं होंडा CD70 है। इस बाइक के इंजन के अंदर एक मेजर फॉल्ट आ गया है। इस बाइक के गेयर ट्रांसमिशन में प्रॉब्लम है। इस प्रॉब्लम को सबसे पहले तो हम आपको चेक करवाएंगे और आपके सामने ही इस प्रॉब्लम को सॉल्व भी करेंगे और साथ में आपको ये भी बताएंगे कि आप इस तरह की प्रॉब्लम से कैसे बच सकते हैं ताकि आपको इस तरह की प्रॉब्लम का सामना ना करना पड़े। सारी की सारी डिटेल आपको इसी वीडियो में मिल जाएगी। उसके लिए इस बाइक को हमें चला के चेक करना पड़ेगा। चला के चेक करने के लिए हम बाहर रोड पे जाएंगे ताकि आपको हम प्रॉब्लम एग्जैक्ट बता सकें। फ्रेंड, ये आवाज़ आपने सुनी, ये वाली जो आवाज़ है फोर्थ गियर में ही आती है। अगर इस तरह की आवाज़ आए तो सबसे पहला जो काम आपने करना है, इसका मैग्नेट साइड कवर खोल के गियर चेंजर का एक बोल्ट होता है, बोल्ट को आपने चेक कर लेना है। अक्सर औकात जब वो लूज हो जाता है तो शिफ्ट फोर्क प्रॉपर वर्क नहीं करता, तो जो गियर ड्राइवर हैं वो आपस में अटैच होते हैं जिसकी वजह से आवाज़ पैदा होती है। अगर वो टाइट हो तो फिर हमें इसका हो सकता है मुकम्मल इंजन भी खोलना पड़े। 1 बाय 1 एक एक चीज़ चेक करेंगे और जहाँ पे जो भी फॉल्ट निकलता है वो आपके साथ शेयर करेंगे। गियर चेंजर का जो बोल्ट होता है इस डी रबड़ के अंदर होता है, तो ये डी रबड़ आप स्क्रू ड्राइवर की मदद से इजीली निकाल सकते हैं। ये बोल्ट जो है वो बिल्कुल टाइट है, मज़ीद इसको टाइट हम नहीं कर सकते। जब आप गियर लगाते हैं तो ये बोल्ट भी घूमता है। मैं आपको ज़रा चेक करवा देता हूँ। इंजन मुकम्मल तौर पे डिसअसेंबल हो चुका है। अब जो इस बाइक में गियर का इशू आ रहा था वो आप ये देख सकते हैं शिफ्ट फोर्क। ये शिफ्ट फोर्क जो हैं वो काफ़ी सारे घिस चुके हैं जिसकी वजह से जो गियर ड्राइवर्स हैं वो प्रॉपर वर्क नहीं कर रहे थे। यहाँ से आपको नज़र आ रहा होगा ये काफ़ी ज़्यादा घिस गया। अब एक तो हमने इसके शिफ्ट फोर्क तब्दील करने हैं, उसके अलावा कुछ गियर ड्राइवर भी डैमेज हैं, वो भी हमें रिप्लेस करने पड़ेंगे। यहाँ से अगर आपको नज़र आ रहा हो ये गियर ड्राइवर है, तीसरे गियर का ये गियर ड्राइवर है, ये इसका काफ़ी सारा डैमेज है। इसके अलावा भी एक दो और गियर ड्राइवर जो हैं वो डैमेज हैं, वो भी हमें रिप्लेस करने पड़ेंगे। जब भी किसी भी बाइक का मुकम्मल इंजन खुलता है, स्पेशली पुरानी बाइक का, जो बाइक काफ़ी सारी चली हो, तो उसमें काफ़ी सारे प्रॉब्लम्स भी निकल आते हैं। अब इस बाइक का इंजन हमने गियर के लिए खोला, लेकिन इस बाइक का ऑयल जब निकाला था हमने, ऑयल भी कम निकला काफ़ी ज़्यादा। उसके अलावा इस बाइक की क्लच प्लेट्स भी ख़राब हैं, इसके रिंग भी चेंज करने पड़ेंगे, इसके हेड के वॉल्स, इसके जैन, इसकी सीलें, ये सारी चीज़ें जो हैं वो इसकी रिप्लेस होंगी। वो सारी चीज़ें भी आपको चेक करवाते हैं। ये इसकी क्लच प्लेट्स सेट है, इसका लॉक मैं निकाल के आपको बता दूं, इसकी क्लच प्लेट्स भी ख़राब हैं, ये भी बेहतर है रिप्लेस हो जाएं।
ये आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा डैमेज है इसकी क्लच प्लेट्स, टोटली सीज हो चुकी हैं। ये प्रेशर प्लेट भी आप देख सकते हैं बिल्कुल फारिग हो चुकी हैं। इसकी क्लच प्लेट्स, प्रेशर प्लेट्स भी तब्दील होंगी, इस तरह इसके हेड के वाल्स, रिंग वगैरह भी तब्दील होंगे। ये इसके हेड के वाल्स हैं, इनका जो प्रेशर है वो भी काफ़ी डाउन है, ये भी हमें रिप्लेस करने पड़ेंगे क्योंकि बाइक की पेट्रोल एवरेज आप देख सकते हैं, वाल जो है काफ़ी काला है, तो बाइक की पेट्रोल की एवरेज भी काफ़ी हद तक डिस्टर्ब थी। तो उसके अलावा अब इस बाइक का जो पिस्टन है वो काफ़ी सारा ख़राब है, सीज़ें लगी हुई हैं, तो इसका पिस्टन जो है वो हम रिप्लेस करने जा रहे हैं। क्रॉनलीफान कंपनी का डाल रहे हैं 100 नंबर का। बाइक में ज़्यादातर पार्ट्स क्रॉनलीफान कंपनी के ही डलेंगे क्योंकि क्रॉनलीफान कंपनी की क्वालिटी जो है वो बहुत अच्छी होती है और कीमत भी इंतहाई मुनासिब होती है। इसमें आप देख सकते हैं ये सोहराब का यानी न्यू मॉडल्स में सोहराब का पिस्टन डलता है GB5 का। पहले 50 नंबर का पिस्टन डल रहा है, अभी 100 नंबर का डलेगा। इसका हमें खरादिये से बोर करवाना पड़ेगा तब जाके ये फिट होगा। इसमें इस वक्त जो जो काम भी इसका खराद का होने वाला है पहले वो होगा, उसके बाद बाइक की फिटिंग शुरू होगी।
जी तो फ्रेंड्स अल्हम्दुलिल्लाह इस बाइक का इंजन का काम मुकम्मल तौर पे कंप्लीट हो चुका है। बाइक फिट भी हो गई है, स्टार्ट भी हो गई है। अभी आपके सामने बाइक की हम फर्स्ट टेस्टिंग करने जा रहे हैं और देखते हैं जो हमने काम किया है, जो हमें फॉल्ट मिला है, उस फॉल्ट को ठीक करने के बाद बाइक की वो वाली प्रॉब्लम जो पहले आ रही थी वो ठीक हुई है या नहीं हुई। चलिए टेस्ट कर लेते हैं पहले इसको। जी तो फ्रेंड्स इस तरह आप भी अपनी बाइक के इंजन के फॉल्ट को, स्पेशली गियर वाले फॉल्ट को ठीक कर सकते हैं। ये जो चीज़ें हमने डाली हैं ये ज़रूरी हैं। अगर इनमें से एक भी चीज़ आप रहने देंगे तो बाद में फिर आपको पूरे इंजन का काम करवाना पड़ेगा। बेहतर है कि इसी तरह आप भी अपनी बाइक के इंजन को कंप्लीट करें। और आवाज़ जो है इंजन के अंदर जो थोड़ा बहुत नॉइस प्रॉब्लम भी था वो भी क्लियर हो गया है और जो गियरों का इशू था वो भी क्लियर हो गया है। इस बाइक पे जो एक्सपेंस आया है वो तकरीबन 6 से 7 हज़ार रुपये आया है। इसी तरह आप भी अपनी बाइक का काम कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक कर दीजिएगा। चैनल आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।